रक्षा करूंगा। तूफान बहुत देर तक चला, लेकिन पेड़ मजबूती से खड़ा रहा और चिड़िया उसकी शाखा में सुरक्षित रही। चिड़िया खुश होकर, धन्यवाद पेड़ भाई, अगर तुम न होते तो मैं उड़ नहीं पाती। पेड़ प्यारे अंदाज में, दोस्ती का मतलब ही होता है एक दूसरे की मदद करना। चिड़िया गाना गाती है, पेड़ मुस्कुराता है। उस दिन से चिड़िया और पेड़ की दोस्ती और गहरी हो गई और उन्होंने सीखा, सच्चा दोस्त वही है जो मुश्किल समय में काम आए। चैनल पर आने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। राधे राधे।